जसिका को कल रात से इतना ज्यादा जुकाम हो रखा है कि उसकी आंखों से भी पानी नहीं रुक रहा और नाक में से भी नहीं। उसको हाई लेवल का जुकाम हो जाता है तो मैं उसके लिए अजवाइन की पोटली बनाती हूँ। ये भी मेरा वेट कर रही है कि मम्मा कब बनाएगी। जब जसिका को हल्का फुल्का जुकाम होता है तो मैं खाली अजवाइन की पोटली बनाती हूँ, लेकिन आज उसकी आंखें भी सूजी हुई थी तो इसलिए आज मैंने अजवाइन के साथ लौंग और लहसुन भी डाले हैं, क्योंकि इन तीनों का नेचर एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। एंटीसेप्टिक तो बैक्टीरिया को मारता है और एंटी इन्फ्लेमेटरी बच्चे में अगर सूजन या दर्द वगैरह होता है तो उसमें। इन तीनों को अच्छे से भून के एक पोटली में मैं बांध देती हूँ और जसिका गले में धागा पहनती है तो उसी धागे में बांध देती हूँ। और ये इतना फायदेमंद होता है, मेरी बेटी को काफी रिलीफ मिलता है इससे। दवाई दिलाने से पहले छोटे छोटे नुस्खे मैं घर पे ट्राई कर लेती हूँ, अगर बाद में कुछ दिक्कत होती है तो तब जाके डॉक्टर को दिखाती हूँ। क्या आप भी ये ट्राई करते हैं? अगर कुछ और ट्राई करते हैं तो कमेंट जरूर करना।